www.attableek.com, the reviver of Iman. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الرحيمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى ارحموا من في الأرض يرحمهم من في السماء رواه أبو داود والترمذي میرے بھائیوں اور عزیز بچیوں یہ حدیث مسلسل بالقبولیت کہلاتی ہے اور اس کا مطلب یہ ہے کہ جب جب کوئی طالب علم حدیث اپنے کسی شیخ کے یہاں طلب حدیث کے لیے پہنچا تو اس شیخ نے استاذ نے اس محدث نے سب سے پہلے یہ حدیث سنائی اس لیے اس حدیث کو مسلسل بالقبولیت کہتے ہیں یعنی صرف مسلسل سلسلہ در سلسلہ اول حدیث سنانے کا معمول اس روایت کے بعد میں چلا رہا ہے میں نے بھی ہماری بچیوں سے تسلسل بالاولیت قائم رکھنے کے لیے کرنے کے لیے اس حدیث کو اپنے اساتذہ کرام کی اتباع میں سنا دیا ہے ہمارا حضرت شیخ رحمۃ اللہ علیہ بھی جب کہیں پہنچتے تھے ختم کے لیے افتتاح کے لیے تو سب سے پہلے یہ حدیث سنایا کرتے تھے اور اس کے ساتھ ساتھ اپنی سند بیان فرماتے تھے لہٰذا انہیں کے اتباع میں ہم بھی اپنی سند بیان کرتے ہیں کہ سب سے پہلی روایت ہم نے حضرت شیخ رحمۃ اللہ علیہ سے 1399 میں جب علم حدیث کی برس سے ہم لوگ سہارنپور پہنچے ہیں حضرت شیخ کی خدمت میں پہنچے مغرب کے بعد کا وقت تھا سب سے پہلے آپ نے ہم کو یہ روایت سنائی حضرت شیخ رحمۃ اللہ علیہ نے اس روایت کو اپنے شیخ حضرت مولانا محمد زکریہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ مہاجر مدنی سے انہوں نے اپنے شیخ حضرت مولانا فرید احمد سہارنپوری رحمۃ اللہ علیہ مہاجر مدنی سے اور انہوں نے اپنے شیخ اور استاد مولانا عبدالقیوم بودھانوی رحمۃ اللہ علیہ سے اور انہوں نے شاہی صاحب صاحب رحمۃ اللہ علیہ سے انہوں نے اپنے نانا شاہ عبدالرحی صاحب رحمۃ اللہ علیہ سے اور انہوں نے اپنے والد ماجد حضرت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ سے اس روایت کو سب سے پہلے سنا ہے حضرت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کی کل سند النبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے رسالہ الفضل المبین میں موجود ہے جو اس وقت بہت محقق ہو کر زیور تباس آراستہ ہوا ہے اس سے پہلے بھی رسائل تھے لیکن کتنی تحقیق اس وقت ہوئی ہے مولانا نور الحسن راشد کاندلوی نام برکات العالیہ نے اس میں حضرت شیخ رحمۃ اللہ علیہ یعنی مولانا محمد زکریہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے حواشی حضرت مولانا محمد یونس صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے حواشی اور کچھ اپنی تحقیقات اس میں شامل کی ہیں اس لیے رسالہ کافی ضخیم ہو گیا ہے اور بہت مفید ہو گیا ہے خیر علم جو ہے ان کے واسطے ایک بہت بڑا تحفہ ہے اس کو اپنے پاس رکھنا چاہیے دیکھنا چاہیے بہرحال حضرت شاہ صاحب کی سند کل فضل المبین میں موجود ہے کہ سلسلے سند ہے البتہ یہ سلسلے سند حضرت عمرو بن دینار تک ہے اور اس کے بعد
دو واسطوں میں تسلسل قائم نہیں ہے، لیکن اکثر و اغلب میں تسلسل قائم ہے، لہذا اس روایت کو علی الاطلاق مسلسل بالاولیت کہا جاتا ہے۔ یہ ہے حدیث مسلسل بالاولیت، افضلات کا تسلسل قائم کرنے کے لیے اس روایت کو ہم نے پڑھ دیا ہے۔ مزید تفصیل اس کی ہم ذکر نہیں کرتے ہیں، بس روایت کا مختصر مفہوم جو اس وقت ہمارے سمجھنے کے مناسب ہے یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ رحم کرنے والوں پر اللہ تبارک و تعالیٰ رحم کرتے ہیں، لہذا اے زمین والوں کو زمین والوں پر رحم کرو تو عرش بری والا تم پر رحم کرے گا، اللہ تم پر رحم کرے گا۔ یہ حدیث رحمت بھی کہلاتی ہے اس لیے کہ اس میں رحمت کا تذکرہ ہے۔ اتنا ہم ضرور کہیں گے کہ وہ لوگ جو اسلام کے باب میں غلط فہمیاں پھیلاتے ہیں اور اس طرح کی باتیں کرتے ہیں کہ ان میں شدت، غصہ، غضب، قتل و غارت دیری زیادہ ہوتی ہے، کہ لوگ تھوڑا غور کریں کہ اس جماعت کو تو سب سے پہلے جو سبق سکھایا گیا ہے وہ رحمت ہی کا سبق سکھایا گیا ہے اور رحمت ہی کی تلقین کی گئی ہے، اور سارے اساتذہ نے اپنے پاس آنے والے طلباء کو سب سے پہلے حدیث رحمت سنائی ہے۔ اس لیے یہ امت جو ہے یہ تو رحمت تقسیم کرنے والی امت، ان کا رب رحمان رحیم ہے، ان کے نبی رحمت للعالمین ہے، اور ان کی شریعت سراپر رحمت ہے۔ یہاں رحمت کا اور کسی کے ساتھ جھگڑے لڑائی کا تو کہیں تذکرہ دور دور نہیں ملے گا، یہ حدیث رحمت سے سمجھ میں آتا ہے۔ بہرحال سارے اساتذہ نے اپنے طلباء کو سب سے پہلے روایت جو سنائی ہے حدیث مسلسل بالاولیت سنائی ہے۔ یہاں بطور حاشیہ ایک بات ہم عرض کرتے رہتے ہیں، وہ یہ ہے، یہ بھی قابل غور ہے کہ آخر سارے اساتذہ نے کسی حدیث کا انتخاب کیا مسلسل بالاولیت حدیث رحمتی کا انتخاب کیا، اس لیے کہ اس سے اہم روایت اور ہیں۔ حدیث نیت ہے مثلا، سارے محدثین نے اپنی کتابوں کا ابتدا حدیث نیت سے کیا ہے، تو بہتر تھا کہ سارے محدثین اپنے یہاں آنے والے طلباء کو نیت کے مسئلے پر متنبہ کرنے کے لیے ابن الاعمال بالنیات سناتے۔ اس کے علاوہ اور بنی الاسلام علی خمس، کل اسلام بنیاد پانچ چیزوں پر ہے، تو پورا اسلام اس روایت میں مختصر آ گیا ہے، اس روایت کا انتخاب کر کے، لیکن سارے محدثین نے اکثر و اغلب اوپر تک اسی روایت کا انتخاب کیا، الرحمون یرحمهم الرحمن، اس کی کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ بظاہر کسی نے اس مسئلے سے تعرض تو نہیں کیا ہے، لکھا ہوا تو نہیں ہے، لیکن غور کرنے سے بات سمجھ میں آتی ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے وصیت کی تھی کہ میرے بعد تمہارے پاس طلبا دور دور سے پڑھنے کے لیے آئیں گے، استوصوا بهم خیرا او کما قال علیہ الصلوۃ والسلام، کہ تم میری طرف سے ان کے ساتھ خیر کا معاملہ کرنے کی وصیت قبول کرو۔ تو چونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ و اس کے بعد والے لوگوں کو تلقین کی ہے، وصیت کی ہے کہ آنے والے طلباء سے اچھا سلوک کرنا، تو ممکن اس بنیاد پر علماء امت کی حدیث کا انتخاب کیا ہو کہ بھائی دیکھو طلباء آئیں گے تو ان کے ساتھ رحم و کرم کا معاملہ کرنا، سختی کا معاملہ مت کرنا، علم دین تعلیم و تربیت کے معاملے میں خوب نرمی برتنا۔ اس مناسبت سے حضرات نے حضور کی وصیت کو پیش نظر رکھتے ہوئے حدیث مسلسل رحمت کا انتخاب سب حضرات نے کیا ہو، واللہ تعالی عالم بالصواب۔ جب یہ بات ہے تو سارے مدارس کے لوگ جتنے ہیں ان سب کے واسطے ضروری ہے، وہ اپنے یہاں پڑھنے والے طلباء طالبات جو کچھ ہوں، چاہے مکتب ہو، چاہے بڑا مدرسہ ہو، چھوٹے بچے ہوں، بڑے بچے ہوں، سب کے ساتھ لطف و کرم کا معاملہ کرے،
ऐसा मामला करें कि उनका जी पढ़ने लिखने में लगे, उनकी जरूरत का ख्याल रखिए। छोटे बच्चे तो उनके साथ प्यार मोहब्बत का मामला ऐसा करे जैसे वो आपको अपने बाप के मिसले समझे और खुशी खुशी मतलब मदरसा जाने के लिए सुबह ही से तैयारी करने लगे। ये जो रोना पीटना पकड़ पकड़ के लाना जो भी होगा, जबकि उस्ताद बच्चों के साथ रहम करम का और मामला नहीं करेगा। इसलिए हमारा अव्वल सबक क्या है, सबक हदीस रहमत है। लिहाजा हमको तालीम और तरबियत के मामले में रहम करम का मामला करना चाहिए और सबको बाप अपने बेटों के साथ औलाद के साथ और जो भी अपने मातहत है उन सब के साथ तालीम और तरबियत के मामले में कुरान धरने का बर्ताव करना चाहिए। ये है हदीस मुसलसल भी अवलियत। पूरा किताब देखते हैं, देखो आखिरी बात نبی حریرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہو قال قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم قریبتان حبیبتان الرحمن خفیفتان علی اللسان سقیلتان فی المیزان سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم۔ یہ بخاری شریف کا آخری باب ہے اور یہ کتاب التوحید آخری کتاب ہے اور اس کا یہ باب نمبر 58 ہے۔ اس باب میں امام بخاری رحمت اللہ علیہ وزن موازین اور وزن اعمال کے مسئلے کو بیان کر رہے ہیں۔ اب یہ کتاب ہے لہذا کتاب کی بات تو بخار مور کو ذکر کرنی پڑے گی۔ آپ تھوڑا صبر سے اس کو سنتے رہیں اور کتاب کی ہے حدیث کی باتیں ہیں، چونکہ کبھی کوئی بات کتاب کی ایسی ہوتی ہے جو تھوڑا ऊपर की होती है लेकिन आदमी सब्र इसके आमरा से सुने इसमें से कुछ न कुछ फायदा बहरहाल निकलता ही है। उलमा इकराम जानते हैं कि बुखारी शरीफ में तर्जुमे का रफ्त जो है रिवायत का तर्जुमे से और बाप का रफ्त जो है किताब से बयान किया जाता है। ये किताब तौहीद का आखिरी बाब है। इससे यहाँ उलमा इकराम ने शुरान ने कोशिश की है इस बात की के बयान करे कि इस बाब का किताब तौहीद से रक्त क्या है, जोड़ क्या है। यानी किताब तौहीद के ज़ेल में इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने इस तर्जुमे को किस मुनासबत से जिक्र किया है, इसको समझने के लिए ऊपर किताब तौहीद के तहत किताब रक्ति अलजहमीर की बगैर रही कमलवार है कि ये किताब तौहीद जो है इसमें इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने रद अलजहमिया वगैरह जहमिया वगैरह का रद्द किया है। यानी उस जमाने में जो फिरके बादिरा थे खासतौर से मुहद्दिसीन की तवज्जो इस बात पर रही है उन फिरकों का रद्द किया जाए और अहले ईमान का जो मसला है और अहले ईमान की जो तौहीद है इसको निखार कर सबके सामने लाया जाए ताकि मेरा आपका ईमान और आने वाली उम्मत का ईमान सलामत रहे। असल मसला ईमान का है ना, ईमान है तो सब कुछ है और ईमान जो नहीं तो कुछ भी नहीं। ईमान ही पर नजात का मदार है। ईमान अगर है तो फिर गुनाहों की वजह से आदमी खुदा ना खास्ता कभी गया भी जहन्नम में तो वापस आने की 100% उम्मीद है, लेकिन ईमान ही नहीं है तो फिर बख्शिश की कोई उम्मीद नहीं है। इसलिए ईमान के बाद में हमारे असलाब बहुत ज्यादा मुतशद्दिद रहे। कांटा होता है ना, कांटा जैसे इसका मीजान का तराजू का इधर गया तो कम इधर गया तो ज्यादा, ये कमी पेशी ईमान की बात नहीं बल्कि बिल्कुल कांटे की चीज
एकदम ठीक था, ईमान हो तो वो ईमान है, इधर गया तो इशराक है, इधर गया तफरीक है। इशराक भी जो है मोतबर नहीं है और तफरीक भी मोतबर नहीं है, कमी कोताही भी मोतबर नहीं है, और अपनी तरफ से कोई इजाफे ऐसे बिदआत वाले कर लेते हैं ना उसमें, ये भी दीन है, ये भी दीन है, ये भी दीन है, नहीं, अपनी मर्जी का दीन है और अपनी मर्जी से कुछ कमी भी नहीं और अपनी मर्जी से कुछ इजाफा भी नहीं। अजीबुल्लाह और अजीबुर्रसूल, बस इसके सिवा कुछ नहीं। इसलिए इन हजरात का सबसे ज्यादा फिक्र इस पर रहा है कि जितने उस जमाने के शिरक बातिल थे और जो ईमान के बाद में गड़बड़ करते थे उनका बिल्कुल कला अमा कर दिया जाए, किताब सुन्नत की रोशनी में उनका रद्द कर दिया जाए। इसलिए इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ने किताब तौहीद आखिर में जिक्र कर रहे हैं, किताब ईमान सबसे पहले जिक्र किया था, उसमें अहले हक का ईमान कैसा चाहिए उसको जिक्र किया, अब किताब तौहीद यहाँ लाकर अहले बातिल की तौहीद कैसी होती है और इस अहले बातिल और अहले हक की तौहीद में क्या फर्क है इसको आपने वाज़ह किया है। तो ईमान जो है वो बहुत कांटे की चीज है, इसलिए हजरात की अक्सर तवज्जो की जा रही है। इस्लाम हमारे उलमा इस्लाम के मज़ाहिर देवबंद को आप देखते हैं, इन हजरात की जिंदगी बिदआत के रद्द में गुजर गई, इसमें क्या हरज है, इसमें क्या हरज है, भाई नहीं जरा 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 करके सारा मसला ही खत्म हो जाएगा। इसलिए ईमान ये बहुत बड़ी चीज है, इसे समझ में आता है। तो हम ये बयान करना चाहते हैं कि इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने किताब रद्दी अल जहमिया की वकी जहमिया एक फिरका गुजरा है, जहमिया एक फिरका था। अब आप कहेंगे कि जहमिया फिरका था जब था और अब इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ने जब उस जमाने में रद्द किया था, अब तो जहमिया नाम को कोई फिरका नहीं है, तो फिर इस पर इतनी सारी बहस करने की जरूरत क्या है, ये सवाल हो सकता है कि आप तो फिर उस पर उसका रद्द करो। इसका जवाब यह है कि भाई अव्वलन तो हमारे असलाफ ने अपने जमाने में शिरक बातिला का मुकाबला कैसे किया है, ये उनके उलूम है, उनके मआरिफ है, किताब सुन्नत की रोशनी में उन्होंने शिरक बातिला का जो रद्द किया उसकी हिफाजत हमारे जिम्मा जरूरी है, पहली बात यह है। दूसरी बात यह है कि उनके उन उलूम की रोशनी में हम इस वक्त के शिरक बातिला का रद्द कर सकते हैं, वो तरीका है जो उन्होंने हमको दिया कि ये दलील किताबुल्लाह से कैसे निकलेगी, हदीस से कैसे निकलेगी और इन चीजों को जमा करके इन फिरक का रद्द कैसे हो जाएगा, दूसरी बात ये। तीसरी बात ये है कि नजरियात जो बन जाते हैं ना वो खत्म नहीं होते हैं, नजरियात बाकी रहते हैं, नजरियात बाकी रहते हैं। अब ये नजरिया कायम हो गया इन हजरात का कि अल्लाह तबारक व तआला की सिफात नहीं, अल्लाह मुअर्रानी सिफात है, ये नजरिया बन गया। अब ये नजरिया चाहे खत्म हो जाए बिल्कुल नहीं होगा, बस कोई ना कोई फिरका जमात ऐसी पैदा होगी जिसके साथ ये नजरिया लगा हुआ होगा, बस उसका नाम अलग होगा लेकिन नजरिया यही होगा। जिसको आप यूं काबिल कर सकते हैं कि शराब तो पुरानी लेकिन बोतल नई, लेबल नया और पुरानी बात, तो अब जब पुरानी बात वो बाकी रहती ही है और किसी न किसी शक्ल में सर उभार की और आती रहती है, तो अगर इन उलूम की हम हिफाजत नहीं करेंगे और इन उलूम को हम समझेंगे नहीं तो फिर आने वाले फितनों का रद्द हम कैसे करेंगे। इसलिए जरूरी है कि इन लोगों ने जहमिया का रद्द किया है उसको हम समझे, उनके नजरिए को समझे, और आइंदा कोई इस नजरिए का हामिल मिल जाए तो उसका रद्द हम इसके साथ कर सकते हैं। इसे जहमिया जहां इबन सफवान की तरफ मंसूब है और इसकी तारीख में हमें जाने की जरूरत नहीं, हम तो मुख्तसर थोड़ा सा बयान यही करेंगे कि जहां इबन सफवान जो था जहमिया इसी तरह निस्बत करते हुए इस फिरके को जहमिया, इसका नजरिया ये था कि अल्लाह तबारक व तआला मुअल्ला अनिस्सिफात है, अल्लाह की सिफात नहीं, यानी अल्लाह अल्लाह है, यही तौहीद है, और अगर अल्लाह के वास्ते सिफात मानोगे
तो शिर्क लाजिम आएगा, कई खुदा होना लाजिम आएगा। ये कहता बात तो बड़ी अच्छी लगती है कि वो देखो शिर्क को कुफ्र से बचाने की कोशिश है, अल्लाह के साथ सिफात मानने से शिर्क लाजिम आता है, लिहाजा हम सिफात का इनकार कर रहे हैं। लेकिन ये बात गलत है, अल्लाह के वास्ते सिफात खुद कुरान मजीद से साबित है। इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह ने इसका रद्द करते हुए आयत करीमा की आवाज फरमाई कि वलिल्लाहिल अस्माउल हुस्ना फदउहु बिहा, अल्लाह के अस्माए हुस्ना है, तुम इन अस्मा से अल्लाह को पुकारो, अल्लाह को याद करो। तो अस्मा जो है ये जमा का सिला है, बहुवचन है, और इसके तहत दो तीन तो है ही। मालूम है अल्लाह तबारक व तआला की मुतअद्दद अस्मा है, मुतअद्दद अस्मा अल्लाह पाक के हैं। जब एक के बजाय दो तीन साबित हो गया तो 20-50-100 भी साबित हो जाएगा। तो इस आयत का इनके पास कोई जवाब नहीं है कि अल्लाह के अच्छे अच्छे नाम, और इसकी शरह तिर्मिज़ी शरीफ की रिवायत है कि अल्लाह पाक के 99 नाम। वो ये कहता है कि अगर अल्लाह की सिफात मान लेंगे तो मुतअद्दद खुदाओं का मानना लाजिम आएगा, इसलिए कि अल्लाह इसके बाद हई अलीम कदीर और समी बशीर ये सब सिफात हैं। ये तो सारे खुदा हो गए, इतने सारे खुदा हो गए नहीं भाई, इतनी सारी सिफात मानने से सात तो एक ही रहती है। एक मसला है मौलाना बहुत मशहूर अपने यहां कि इस्म जो है ऐन मुसम्मा है या गैर मुसम्मा है, या न ऐन मुसम्मा है न गैर मुसम्मा है। एक मसला है इल्मे कलाम का मसला है, अकाइद का मसला है कि इस्म ऐन मुसम्मा या गैर मुसम्मा, या न ऐन मुसम्मा न गैर मुसम्मा। ये तीसरी बात जो है वो हमारा मजहब अहले सुन्नत का मजहब है कि इस्म न ऐन मुसम्मा है न गैर मुसम्मा है। इस्म के माना ये जैसे हाफिज, आलिम, मुफ्ती, कारी, यह है। अब ये एक शख्स आलिम है, हाफिज है, कारी है, तो ये आलिम जो है मसलन कह लो मोहम्मद है, आलिम कारी हाफिज, तो ये आलिम ऐन मुसम्मा नहीं है, इसलिए कि मोहम्मद की जात अलग है और हाफिज होना अलग है। न गैर मुसम्मा है इसलिए कि हाफिज होना इसके साथ ऐसे लगा हुआ है कि इससे जुदा नहीं हो सकता है, सुनना है। तो ये इस्म जो है न ऐन मुसम्मा और न गैर मुसम्मा, ये बात अगर आप मान लेंगे तो अब सिफात को मानने से जात का तादुल लाजिम नहीं आएगा। एक जात है उसकी मुतअद्दद सिफात है, अगर उसको ऐन मुसम्मा कहो तो तादुल लाजिम आएगा, और अगर ऐन मुसम्मा नहीं कहते तो तादुल का सवाल ही नहीं, वो गैर मुसम्मा है, ऐन मुसम्मा नहीं, तो न वो ऐन मुसम्मा है न गैर मुसम्मा है। इस सिलसिले में किताब में पढ़ा था कि हजरत मौलाना असदुल्ला साहब हमारे नाजिम साहब सहारनपुरी रहमतुल्ला अलैह थानवी रहमतुल्ला अलैह का जल्ले खलफा से थे, बड़े मुनाजिर थे, मुनाजरा बहुत करते थे और उनके सामने कोई टिकता नहीं। तो एक मरतबा मालूम हुआ उनको कि कोई पादरी आया हुआ है सहारनपुर में और गिरजे में बहुत ऐसी बुरी बुरी तकरीरें करता है जिससे अहल इस्लाम को बड़ी अजियत पहुंच रही है। तो एक मरतबा वो अपना सादा लिबास में चले गए उस गिरजे में जहां वो तकरीर कर रहा था, उसने देखा कि कोई मुसलमान आकर बैठा है, तो उसने तकरीर अपना मौजू बदल के तकरीर यही शुरू कर दी कि भाई ये मुसलमानों का अकीदा अजीब गरीब है, वो कहते इस्म ऐन मुसम्मा है न गैर मुसम्मा है, ये तो इत्तेफाक नतीजे है।
यानी एक चीज आग भी नहीं और पानी भी नहीं, तो अजीब बात है भाई, आग है तो पानी नहीं, पानी है तो आग नहीं, अजीब चीज है। कई ऐसा खीला है कि कहते इसमें नए में मुसम्मा है न बहरे मुसम्मा है। तो हजरत कुछ देर सुन गए उसकी बात को, फिर आप खड़े हो गए कि हजरत मुझे एक बात आपसे पूछना है। कहा कि अच्छा पूछो, क्या बात है? कहा कि मैं आपसे सवाल करता हूं, ये हाथ, ये आंख, ये पांव, अगर आपका हाथ काट दिया जाए, आपकी नाक काट दी जाए, आपकी आंखें निकाल ली जाए, आपके कान काट दिए जाए, तो आपकी जात बाकी रहेगी नहीं रहेगी? कहां रहे? मैं तो हूं। अच्छा, इन चीजों को काटने पर आपको तकलीफ होगी नहीं होगा? होगी, तकलीफ तो होगी। कहा बस यही मसाल कि ये आजा या आपकी सिफात, पकड़ने की ताकत, देखने की ताकत, समा बसर कलाम, यही तो है सिफात। तो ये सिफात आपकी जो है ऐने जात नहीं है, वरना इन सिफात के खत्म होने पर आपकी जात खत्म हो जानी चाहिए। ऐने जात नहीं है और गैर जात भी नहीं है, इसलिए किसी काटने पर आपको अजियत होती है। अगर ये आपकी जात से बिल्कुल अलग होता तो फिर क्या होता? आपको तकलीफ नहीं होनी चाहिए थी, लेकिन इसके न होने से आपका वजूद बाकी है और काटने पर आपको तकलीफ होती है। यही मसला है कि ये सिफात जो है न ऐन जात है और न गैर जात है। तो खामोश हो गया और दूसरे दिन दो तीन दिन में वो नजर ही नहीं भाग गया वहां से, ऐसे मां नजर आती। तो बहरहाल ये है बात कि ये सिफात जो है इसका, इसको मानने से तअद्दुद लाजिम नहीं आएगा, कई माबूदों को मानना लाजिम नहीं आएगा। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने इस मसले को साबित किया है कि अल्लाह तबारक व तआला की सिफात हैं और सिफात को मानने से तअद्दुद खुदाओं का मानना ये लाजिम नहीं आएगा, नहीं आ सकता है। मसला समझ में आपके भी आ रहा हूं, ये बुखारी आप भी समझ लीजिए क्या हर्ज है जी। तो ये बाब जो यहाँ है, बाबु कौलिल्लाह तआला व नदउ लवाज़ीन अल-क़िस्त लियौमिल क़ियामा, इस बाब का किताब तौहीद से रब्त बयान करने में उलमा ने मुख्तलिफ तकरीरें की है। हज़रत शेख रहमतुल्लाह अलैह हमारे चार तकरीर किया करते थे, वो चार ही को बयान कर दूं तो बहुत काफी हो जाएगा और शायद जलसा खत्म हो जाएगा। हज़रत शेख रहमतुल्लाह अलैह फरमाते थे कि साहिब खैरुल जारी अल्लामा यूसुफ लाहौरी रहमत, मोहम्मद इब्न यूसुफ लाहौरी रहमतुल्लाह अलैह ने इस मौके पर एक तकरीर की है कि किताब तौहीद जो इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने कायम फरमाया ऐसा है जैसा कि मुतकल्लिमीन इलाहियात का बाब कायम करते हैं। मुतकल्लिमीन माना अकाइद को बयान करने वाले लोग, इसी मुस्तकिल किताब है, अकाइद की मुस्तकिल किताब है। इतना अजीब गरीब मजहब और किताब सुन्नत ऐसी, ऐसा बहरे बेकरार है कि आज तक लोग इसमें कवासी कर रहे हैं और नए नए हीरे जवाहरात जो है ला रहे हैं और अब तक ये खत्म होने का नाम नहीं लेता। अकायद का एक मुस्तकिल बाब है, मसाइल का मुस्तकिल बाब है, उकूबात का मुस्तकिल बाब है, माशरत का मुस्तकिल बाब है और इतनी किताबें हर हर मौजू पर लिखी गई है और लोग लिखते जा रहे हैं कि इसका कोई किनारा ही नहीं। नई नई चीजें सामने, नई नई किताबें, नए नए लोग, जैसा जैसा जिसका जहन अल्लाह उसको दौलत अता फरमाते हैं। तो बहरहाल ये इल्म कलाम का मसला है, मुतकल्लिमीन कहते हैं। तो साहिब खैरुल जारी कहते हैं कि ये किताब तौहीद जो आखिर में इमाम बुखारी ने रखा है वो ऐसा है जैसे मुतकल्लिम की यहाँ इलाहियात का बाब होता है।
اور الہیات کے ذیل میں متکلمین اللہ پاک کی ذات صفات اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے امور آخرت کو ذکر کرتے ہیں، ایسی یہ بات ہے، نبوات کو ذکر کرتے ہیں۔ لیکن ہمارا شیخ رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ یہ بات سمجھ میں نہیں آتی، اس لیے متکلمین جو ہے وہ الہیات کا باب بہت مفصل ان کے یہاں ہے، پوری کتابیں ہیں اور وہ سارے ابواب اس کے تحت نہیں آ رہے ہیں۔ اس لیے کہنا کہ یہ باب ایسا جیسا الہیات کا باب ہے، یہ بات قرین قیاس نہیں ہے۔ ہمارے حضرت شیخ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اس باب کے ذریعہ اللہ کی صفات کو بیان کرنا چاہا ہے، چونکہ رد ان کا کرنا ہے جہمیہ کا جو اللہ پاک کو صفات سے معرہ مانتے ہیں، تو اس کتاب سے حضرت الجہمیہ وغیرہم سے اور خاص طور سے ندوۃ المواذین القسطی اور القیامہ سے بھی امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ اللہ کی صفات کو ثابت کرنا چاہتے ہیں۔ بہت واضح البتہ صفات کی دو قسمیں ہیں، ایک قسم صفات ذات اور دوسری صفات افعال۔ صفات ذات ہے، صفات افعال ہے۔ صفات ذات وہ سات صفات ہیں جو صفات ذات کہلاتی ہیں، وہ حیات، علم، قدرت، ارادہ، سما، بصر، کلام، یہ سات صفات ہیں جو صفات ذات کہلاتی ہیں۔ ان کے علاوہ جتنی صفات ہیں وہ صفات افعال کہلاتی ہیں۔ صفات ذات جو ہے وہ اللہ کے ساتھ لگی ہوئی صفات ازلی اور ابدی ہے، جیسے اللہ ازلی ابدی، ایسے اللہ کے صفات سبعہ جو ہے وہ بھی ازلی ابدی ہیں۔ اور ان کے علاوہ جو صفات ہیں وہ صفات افعال کہلاتی ہیں، وہ صفات افعال ابدی تو ہیں لیکن ازلی نہیں ہیں۔ یہ دو قسم صفات کی ہیں۔ اس میں بھی حضرت شیخ رحمۃ اللہ علیہ نے فرق بیان کیا ہے اشاعرہ ماتریدیہ کا، یہ دو علم کلام کی جماعتیں ہیں، جیسے فقہ کے چار جماعتیں ہیں، حنفی، شافعی اور حنبلی اور مالکی، چار فرقے ہیں، چار جماعتیں، اور حق ہے بالکل، اس میں کوئی ادھر ادھر نہیں ہے، سب اہل سنت کی جماعتیں ہیں۔ ایسے تین جماعتیں جو ہے وہ عقیدے کی ہے، اس میں سے ایک جو ہے عقیدہ محدثین، عقیدہ سلف اسلاف، جن کے سلف الامام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ ہیں، یہ سلف کے عقیدے کے حامل ہیں۔ دوسری جماعت اشعری، تیسری جماعت ماتریدی، اشعریہ ماتریدیہ۔ اور شیخ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اشعریہ کے یہاں صفات ذات ان صفات کو کہتے ہیں کہ جو صفات اللہ تبارک و تعالیٰ کی ازلی ہیں، موجود ہیں، اور ان کی خلاف کوئی صفت نہیں، ازلی صفت۔ اور صفات کے افعال وہ ہیں جو ازلی نہیں ہیں بلکہ ابدی ہیں، یعنی قدرت اور ارادے کے اجتماع سے جو صفات وجود میں آتی ہیں وہ صفات افعال کہلاتی ہیں، اور بالخصوص جو سات صفات ہیں وہ صفات ذات کہلاتی ہیں۔ اور ماتریدیہ کہتے ہیں کہ صفات ذات جو ہے وہ صفات جن سے اللہ تبارک و تعالیٰ متصف ہے اور ان کی ضد سے متصف نہیں، جیسے حیات، تو اللہ تعالیٰ حی ہے، میت نہیں ہے، علم ہے، اللہ عالم ہے، جہل اللہ کے ساتھ نہیں ہے، اللہ پاک قادر ہے، عاجز نہیں ہے، یہ سات صفات اس طرح کی ہے، ان کی ضد سے اللہ تبارک و تعالیٰ متصف نہیں ہے۔ اور صفات افعال وہ صفات کہلاتی ہے کہ جن سے اللہ متصف ہے اور ان کی ضد سے بھی اللہ پاک متصف ہے، جیسے اللہ پاک معطی ہیں، دینے والے ہیں، تو مانے بھی ہیں، روکنے والے بھی ہیں، محیی ہیں، حیات عطا کرنے والے ہیں،
ممیت ہیں، موت بھی عطا کرتے ہیں، تو یہ صفات بھی صفات افعال کہلاتی ہے. تو اللہ پاک جن سے متصف ہے اور جن کا ذات سے بھی متصف ہے وہ صفات افعال کہلاتی ہے، اور جن سے اللہ متصف ہے لیکن اس کے اجزاء سے متصف نہیں ہے ان کو صفات ذات کہتے ہیں. یہ حضرت شیخ رحمتہ اللہ علیہ کی تقریر کا جیسے خلاصہ ہے. اب حضرت شیخ رحمتہ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ امام بخاری رحمتہ اللہ علیہ اس ترجمے سے خاص طور سے صفات افعال کو ثابت کرنا چاہتے ہیں، جیسے ونزع الموازین القسط لیوم القیامہ. اس سے غور کرو گے دو صفت نکلے گی، ایک تو وزن میزان، یعنی اللہ کا واضع المیزان ہے، میزان کو رکھیں گے تو واضع ہونا یہ صفت ہے، لیکن صفات ذات سے نہیں، وسعت میں سے نہیں ہے بلکہ صفات افعال سے ہے. ایسی موازین، موازین القسط جس سے عدل نکلتا ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ عادل ہیں، یہ صفات عدل، اس صفت عدل نکل رہی ہے، اور عادل ہونا بھی صفات افعال سے ہے، یہ صفات ذات سے نہیں ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس ترجمے سے صفات افعال کو ثابت کرنا چاہتے ہیں. یہ شیخ رحمتہ اللہ علیہ کی بیان کا تقریباً خلاصہ ہے. اچھا، تیسری بات حضرت شیخ رحمتہ اللہ علیہ کی تقریر ہی سے نقل کر رہے ہیں. فرماتے ہیں کہ حافظ ابن قیم رحمتہ اللہ علیہ اور ہمارے متاخرین سے علامہ کشمیر رحمتہ اللہ علیہ دونوں کی رائے یہ ہے کہ امام بخاری رحمتہ اللہ علیہ تلاوت و متلو کا فرق بیان کرنا چاہتے ہیں. ایک بہت معرکہ آرا مسئلہ ہے، یہ لفظ جو ہے معرکۃ الآرا بولنے میں بہت مشہور ہو گیا ہے، لیکن معرکۃ الآرا نہیں ہے بلکہ معرکہ آرا ہے. مہذب اللغات پہ لکھا ہے معرکہ آرا، گویا آرا جو ہے وہ فارسی لفظ ہے، عربی لفظ نہیں ہے. معرکہ کے معنی میدان جنگ، اور آرا معنی آراستن، سنوارنا، تو میدان جنگ کو سنوارنے والا مسئلہ ہے. یا بحث ہر طرف سے ہو رہی ہے، یہ جواب دے، یہ سوال کرے، وہ سوال کرے، یہ جواب دے، تو یہ معرکہ آرا ہو گیا. لیکن میں کہتا ہوں کہ معرکۃ الآرا میں کوئی غلط نہیں ہے، اس لیے کہ آرا اس صورت میں رائے کی جمع ہے، اور معرکۃ الآرا معنی رائےوں کا ایک معرکہ، رائےوں کا میدان جنگ. تو چونکہ رائے مختلف جمع ہوتی ہے اور ہر ایک اپنے اپنے رائے پر دلائل پیش کرتا ہے، تو یہ بھی ٹھیک ہے اور وہ بھی ٹھیک ہے. لیکن وہ کہہ رہے ہیں کہ آرا جو ہے آراستن سے ہے، اور یہ معرکہ آرا ہے، معرکۃ الآرا نہیں ہے. بہرحال یہ ایک مسئلہ ہے جو معرکہ آرا ہے، اور اس میں بہت طول قریب کے توارت ہے، تفصیل ہے. خلاصہ اس کا یہ ہے، امام بخاری رحمتہ اللہ علیہ کا سابقہ جو پڑا ہے وہ ایسی جماعت سے پڑا ہے جو اس مسئلے میں غلو کر رہی تھی، اور تلاوت و متلو کے درمیان کوئی فرق بیان نہیں کر رہی تھی. امام احمد بن حنبل رحمتہ اللہ علیہ کا سابقہ اور جماعت سے پڑا جو قرآن کو غیر مخلوق کے قرآن کو مخلوق کہتی تھی. یہ بہت لمبا مسئلہ ہے، اب اس وقت میں کیسے بیان کروں، کیسے سمجھاؤں، یہ بھی میرے بس سے باہر ہے. بہرحال دو اختلاف ہوئے، ایک امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کا اختلاف ہوئے تو سب جانتے ہیں، امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کا ایک فرقے سے ایسا اختلاف ہوا تھا، وہ جو وقت کی حکومت ان کے ساتھ تھی، اور امام احمد کو 27-28 مہینہ جیل میں رہنا پڑا، اور اتنی صعوبتیں برداشت کرنی پڑی، ایسے کوڑے لگتے تھے امام احمد رحمتہ اللہ علیہ کو کہ اگر ہاتھی پر بھی کوڑا پڑ جائے تو وہ چیخ مار کر بھاگنے لگے. اتنا سخت امتحان اور اتنا سخت ابتلا 27 مہینے تک جیل میں آپ کے ساتھ رہا، بالآخر اللہ نے نجات عطا فرمائی. وہ مسئلہ تھا خلق قرآن کا، کیا قرآن مخلوق ہے یا غیر مخلوق ہے. قرآن یہ کتاب اللہ جو ہے یہ مخلوق ہے یا غیر مخلوق ہے،
ये जमात जो आपके मुकाबले से कहते हैं कुरान कलामुल्लाह है मखलूकुन, क्योंकि वो तो अल्लाह तबारक व तआला को बात वही मौला ने सिफत मानती है, लिहाजा कलाम को अल्लाह की सिफत नहीं मानते। अगर कलाम को अल्लाह की सिफत मान लेते तब तो फिर उसके गैर मखलूक मखलूक होने का सवाल नहीं। मखलूक के माना जो पहले वजूद में नहीं था फिर वजूद में आया, जैसे मैं आप हैं और दुनिया की सारी चीजें जमीन और आसमान है, कि पहले वजूद में नहीं आए थे और फिर अल्लाह ने सबको वजूद बख्शा, ये तो है हादिस, यानी जिनके साथ हुदूस लगा हुआ है, यानी नहीं थे और फिर हुए और फिर जो है पर्दे अदम में अदम से वजूद में आए और वजूद से चले जाएंगे अदम में चले जाएंगे, ये हादिस कहलाता है। अल्लाह तबारक व तआला अज़ली अबदी कदीम, यानी उसकी कोई इब्तिदा भी नहीं है और उसकी कोई इंतहा भी नहीं है, ये है अज़ली अबदी। अब अगर कलाम जो है जैसे सात सिफात हमने बयान की, अल्लाह की सिफात ज़ात मान लेते हैं, कलाम को अल्लाह की सिफत ज़ात मान लेते हैं, तो फिर कलाम भी अज़ली अबदी हो गया, उसके मखलूक होने का सवाल खत्म हो जाएगा। भाई मखलूक तो जब है जबकि वजूद में पहले से न हो, लेकिन ये सात सिफात अल्लाह पाक की अज़ली अबदी है, लिहाजा जैसे अल्लाह वैसे उनकी सात सिफात। जब अल्लाह का कोई क्या है सिरा नहीं है ऊपर, ऐसी इन सात सिफात का भी कोई सिरा नहीं है, जब से अल्लाह है जब से सात सिफात है। तो अगर ये मान लेते सिफात सबा में से कलाम एक सिफत है जैसे मैंने भी जिक्र किया, तो कलाम को अगर अल्लाह की सिफत ज़ात मान लेते तो कोई झगड़ा ही नहीं था, लेकिन वो तो अल्लाह को सिफात से मुहर्रा मानते हैं। मुहर्रा जानते हो ना, जैसे कुरान मजीद में लिखा है मुहर्रा, क्या मुहर्रा की माना, यानी इसमें कोई तर्जमा तफसीर से कुछ नहीं है, बिल्कुल सिर्फ सफा सिर्फ कुरान कुरान ये मुहर्रा, तो अल्लाह पाक को मुहर्रा ने सिफत मानते थे, इस वास्ते झगड़ा हुआ कौन सा कलामुल्लाह के बाद में, कि कलामुल्लाह भी मखलूक है, अल्लाह का कलाम क्या है मखलूक है, इन लोगों ने कहना शुरू कर दिया। इधर अहले सुन्नत से इमाम अहमद कहते हैं ना, अहले सुन्नत का अकीदा है कि अल्लाह जैसे कदीम है अज़ली अबदी है, ऐसे अल्लाह की सात सिफात भी क्या है अज़ली अबदी है, इनमें से एक सिफत कलाम है, लिहाजा कलाम भी अज़ली अबदी है, और कुरान जो अल्लाह का कलाम है लिहाजा अल कुरान कलामुल्लाह गैर मखलूक खैर मखलूक अल्लाह, ये सिफत के लाजिम अबदी अल्लाह की सिफत है, इसको मखलूक नहीं कह सकते। तो कितनी साफ बात है, कितनी साफ बात है, लेकिन अब क्या कहा जाए, या तो वो अपने जाम में तौहीद के अलम मजार अपने आप को समझ रहे थे कि सिफात को मानेंगे तो शिर्क लाजिम आएगा वाक़ई इतना ही सर था, या फिर खामखा ही एक जिद थी अटगर्मी थी, और बावजूद इसके इमाम अहमद को जो कोड़े लगते थे इमाम साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाते थे कि भाई किताब व सुन्नत से कोई दलील पेश करो हत्ता कोड़े लेके मैं काई हो जाऊंगा, किताब व सुन्नत से दलील लाओ कि कुरान मखलूक है अल्लाह का कलाम मखलूक है, किताब सुनने से दलील पेश करो मैं कायल हो जाऊंगा, लेकिन बस मारे जा रहे थे और कोई दलील पेश करने का नाम नहीं ले रहा था, हुकूमत को भी समझ में नहीं आ रहा था कि फिरका बातिल है, और इमाम उनके पास दलील तलब कर रहा है लेकिन ये दलील देने पर कादिर नहीं है, फिर इनकी बात को मानकर ऐसे जिले उतर गए, इमाम को कैसी इतनी सजा दी जा रही है वो भी नहीं समझ रहे थे, अल्लाह की तरफ से इतला था बाधा। तो मसला ये था, तो ये लोग कलाम को अल्लाह की सिफत कलाम है, तो कलामुल्लाह कुरान अल्लाह की सिफत कलाम है, लिहाजा कदीम है ये अज़ली है अबदी है, ये इमाम अहमद फरमाना चाहते थे, और वो फिरका था कह रहा था कुरान मखलूक है कुरान गैर कदीम है, मसला हो गया। इतना www.tabligh.com the revival of iman मसला हो गया, कुरान कलामुल्लाह है गैर मखलूकीन कह रहे थे और वो कलामुल्लाह को मखलूक, ये पहला फितना तो इमाम अहमद को पेश आया। अब तक इमाम अहमद इब्न हंबल रहमतुल्लाह अलैह ने अल्लाह के फजल से सारे मसाइल को बर्दाश्त करके इस फितने को फिरो कर दिया। सबक है इसमें भी, भाई फितने तो आएंगे और पता नहीं कैसे कैसे फितने आएंगे,
लेकिन जब हक बात जो हाथ में आ गई है उसको लेकर फिर आदमी को तस से मस नहीं होना चाहिए। जब ही आदमी इस मैदान में फिर अल्लाह की मदद शामिल हाल होती है, थोड़ी थोड़ी बात पर डर जाना और सहम जाना और घर बैठे बैठे ही आदमी का खाना पानी हराम हो जाए, ऐसे लोगों का काम ही नहीं। हाँ, थोड़ा हिम्मत करके आदमी को आगे बढ़ना चाहिए। और दीन के मामले में कोई बात मेरे अजीज दोस्त को याद रखो, छोड़ने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। ये नहीं, वो नहीं, ऐसा नहीं, वैसा नहीं, कल वो तो आपके वजूद ही पर कला, आपका वजूद ही नहीं, चलो क्या करोगे, क्या करोगे। इसलिए दीन के मामले में कोई बांध छोड़ नहीं होना चाहिए। हाँ, ये हम लोग बालोक सियासी जहन के लोग होते हैं, कहते हैं कि अच्छा ऐसे कर दो, ऐसे दे दो, फसीर दे दो, फला चीज दे दो। अरे ऐसे कैसे दे देंगे, ये तो कर, वो तुम्हारे वजूद ही को नहीं चाहते, तुम्हारे ईमान ही को नहीं चाहते, और तो तुमको अपने में जम कर लेना चाहते हैं, तुमको शिर्क और कुफर पर आमदा करना चाहते हैं, आखिर क्या करोगे। इसलिए भाई, जब शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं ना कि चश्मे का सिरा जब फूट रहा हो तो उसको एक लकड़ी से बंद किया जा सकता है, एक लकड़ी ठोंक तो बंद हो जाएगा, लेकिन जब फैल गया पानी तो हाथी का गुजरना भी मुश्किल हो जाएगा। हाथी का इसलिए जहां कोई फितना हो फौरन उसकी रोकथाम के आदमी को कोशिश करना चाहिए। और इतनी गैरत दीनी ईमानी हर फर्द मोमिन के दिल में होनी चाहिए कि इसको बर्दाश्त न करे, बर्दाश्त न करे, फिर अल्लाह की मदद शामिल हाल होती है। और अगर ऐसे मौके पर ये जो क्या है, क्या मैं मुस्तदी और ये घबराहट और परेशानी और दहशत और अवाकिब पर नजर करके आदमी बैठा रहे, तो कल आप घर में बैठे होंगे, वो हथियार लाएंगे, आपको कतल कर देंगे, आपको खत्म कर देंगे, आपके औलाद को खत्म करेंगे, और कोई पूछने वाला नहीं होगा। इसलिए थोड़ा ऐसे मौके पर कुछ न कुछ आगे निकलने की बहुत जरूरत है। पर मौलिया साहब रहमतुल्लाह अलैहि ने फरमाया था जब मसला चल रहा था कि आप क्या समझते हो ईमान, ईमान नहीं, हम नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक अदना सुन्नत, इसको अदना नहीं कह सकते, अदना सुन्नत यानी तकने से ऊपर पायजामा करना, ये अदना सुन्नत है। इस सुन्नत को भी छोड़ने के वास्ते कभी हम तैयार नहीं होंगे, इसके लिए भी तैयार नहीं हम तो। हम दिल गुर्दे के मालिक हैं कि हम हजारों मदरसे चला रहे हैं, हजारों मसाजिद चला रहे हैं, हजारों मसाजिद तामीर कर रहे हैं, करोड़ों अरबों खरब रुपया खर्च कर रहे हैं। हमारे वास्ते ऐसा स्कूल खोलना जिसमें दीनी माहौल में तालीम हो कोई मुश्किल नहीं है। हम तुम्हारे स्कूलों में अपने बच्चों के पढ़ाने की मोहताज नहीं है। ये जज्बा मेरे भाई होना चाहिए, तब तो कुछ होगा। इमाम अहमद की कुर्बान हमें यही सिखा रही है कि कोई हुकूमत के वक्त भी सामने आ जाए, लेकिन अपना जज्बा यही रहेगा कि जो हक है वो है, चाहे इसमें जान चली जाए, लेकिन हक को छोड़ने की कभी नहीं। और पूरी उम्मत को दांव पर लगा देना मेरे भाइयों, ये तो बहुत ही बुरी बात है। इसलिए थोड़ा अपने में कुछ हरारत, कुछ जज्बा पैदा करोगे तो यहाँ रहना आसान होगा, और अगर तुम अगर ये जज्बे ठंडे हो गए ना तो फिर तो यहाँ रहना ही मुश्किल है। और हम तो इसी कीमत पर रहे हैं कि हम अपने दीन मजहब को पूरी आजादी के साथ हम पूरा करेंगे, अदा करेंगे, और अदा करने का हमको बिल्कुल 100% हक दिया गया है, इसके बगैर कुछ नहीं है। आजकल एक क्लीम चली है, कायदा चला है कि 1947 के बाद जो मस्जिदें हैं मस्जिद, वो मस्जिद रहेगी, हुकूमत को, कोर्ट को, कचेरी को इस पर जर्रा बराबर कलाम करने की इजाजत नहीं है। ये फैसला हो गया है, क्योंकि पहले इस तरह के फसाद हो गए थे तो कानून बन गया है कि 47 के वक्त जो मस्जिद थी वो मस्जिद, जो मंदिर था वो मंदिर, और इसके तबीर तरमीम के चाहे उसमें अलामत मिल जाए, जब भी तबीर तरमीम की किसी को क्या इख्तियार नहीं है, हक नहीं है, ये आईन है इस हिंदुस्तान का, इतना भी तो हमें मालूम होना चाहिए, इतना भी तो मालूम होना चाहिए। तो कोई कह के ऐसा निकला, वहां ऐसा निकला, भाई निकला जो कुछ निकला, लेकिन ये हुकूमत का कानून है कि 47 के बाद की मस्जिद मस्जिद रहेगी और मंदिर मंदिर रहेगा, इसके खिलाफ कुछ कहने की कोई गुंजाइश नहीं।
और फिर जो लोग कुछ कहते थे उनके पास दलील कहां है, उनके पास तारीखी दलील कोई नहीं। तारीखी दलील ऐतिहासिक कोई बाकायदा दस्तावेज इसका कुछ नहीं। खामखा वो तो कल इस मस्जिद पर भी क्या कर देंगे, हंगामा कर देंगे कि इसके नीचे मूर्ति है, इसके नीचे फला है, इसके नीचे फला है। अब तुम क्या करो ना? इसलिए मेरे भाइयों, इस मसले में जरा बराबर तामुल करने की, डरने की, बैठे हुए कोई जरूरत नहीं है। खुद सीना तान कर मैदान में निकलने की जरूरत है। कहना ये सब इसी तरह रहे जैसा है। अल्लाह पाक हमें नेक जज्बात अता फरमाए और हमें अपने शायर की हिफाजत का एक खास तौर से जज्बा, गैरत, हमीयत, दीनी अल्लाह पाक हमें जरूर अता फरमाए। इमाम अहमद का मसला था, इस मसले में डट गए, आखिर हुकूमत वक्त को झुकना पड़ा। पर इमाम अहमद सर सुरखुरु हुए, कामयाब हुए और वक्त के बड़े इमाम होकर जो है नुमाया हुए। ये मसला है। तो इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह का मुकाबला इस जमात से था, फिर इमाम अहमद की जमात तो मसला खत्म हो गया और आप कामयाब हो गए। तो फिर तो इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह के मुत्तकीन थे उनमें थोड़ा गुरु पैदा हो गया, इफ़राद तफ़रीद का मामला हो गया। इमाम अहमद तो फरमाते थे अल कुरान कलामुल्लाह गैरु मख़लूक़ है। इन लोगों ने इस बुनियाद पर यह कहना शुरू कर दिया कि वो तिलावत जो आदमी करता है वो भी गैर मख़लूक़ है। तिलावत यानी सौर आवाज, जिस आवाज से कुरान की तिलावत की जाती है वो भी गैर मख़लूक़ है। जिस कागज पर कुरान लिखा गया वो भी गैर मख़लूक़ है। जिस रोशनाई से कुरान लिखा गया वो भी गैर मख़लूक़ है। हाँ जो जरूर है वही आवाज जो है आदमी की वो तो मख़लूक़ है, नहीं कि अब पैदा हुई आदमी बोल रहा है। लिखता है तो लिखा हुआ कागज है, इस पर लिखा जा रहा है, ये मौत हादिस है, ये है नहीं था वजूद में आया फिर खत्म हो जाएगा। रोशनाई जो है वो पैदा हुई फिर आई फिर खत्म हो जाएगी। तो इन लोगों ने ऐसी चीजों को जो मखलूक थी गैर मखलूक कहना शुरू कर दिया। इनका मुकाबला इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह से हुआ और इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने इन लोगों का रद्द किया। कहा नहीं, ये बात तुम्हारी गलत है, तुमने इमाम अहमद के कलाम को समझा नहीं, ये ना समझी से पैदा होने वाला नजरिया है, अकीदा है। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह उसकी तर्दीद के वास्ते खड़े हो गए और आपने फर्क बयान किया तिलावत का और मतलू का। मतलू यानी कुरान, जिसके हम तिलावत कर रहे हैं वो मतलू, और तिलावत यानी जो हमारी आवाज में तिलावत हो रही वो तिलावत है। तो मतलू कलामुल्ला है और तिलावत जो है वो हमारी सौत आवाज है। तिलावत और है और मतलू और है, वाज़े है नहीं? तिलावत और है, मतलू और है। तिलावत मेरा फ़ेल है और मतलू अल्लाह का कलाम है। ये फर्क इमाम बुखारी ने वाज़े किया कि भाई तुम लोग तिलावत को मतलू का दर्जा दे रहे हो, ये गलत है। तिलावत अलग है, मतलू अलग है। तिलावत बंदे का फ़ेल है और बंदा जैसे हादिस है ऐसे तिलावत भी हादिस है, और मतलू यानी कुरान जैसा कदीम है वैसे वो कुरान कदीम है। तो तिलावत और मतलू के फर्क को इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने वाज़ह किया और इस रास्ते में आपको भी बहुत मसाइल का सामना हुआ। बिलाखिर इसी फितने में तंग आकर आपने दुआ कर दी कि बारे ताला कि लोग मुझको छोड़ते नहीं, अब तू मुझको दुनिया से उठा दे। तंग आ गया मैं लोगों से समझाते समझाते, इसलिए फिर आपकी वफात हो गई। ईद की रात को आपकी वफात हो गई। खर तंग मकाम पर
बुखारा से करीब एक बस्ती है, वहाँ आपकी औलाद हो गई। तो आपने बिलाखिर दुआ क्या है, दुआ कर दी कि अल्लाह मैं यहाँ रहना नहीं चाहता, लोग जो है बात मानने को तैयार नहीं है और लोगों ने उसको तंग कर दिया है। इतने मसाले और कौन इमाम बुखारी जिनके बुखारी का मकाम किताबुल्लाह के बाद है, हालात किस पर नहीं आते हैं, हालात सब पर आते हैं। हालात का मुकाबला करना यही जो है मर्दों का काम है मेरे भाइयों। बहरहाल हाफिज़ इब्न क़य्यिम रहमतुल्लाह अलैह और अल्लामा कशीर रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि इमाम बुखारी रहमतुल्लाह इस बाब से तिलावत और मतलू का फ़र्क बयान करना चाहते हैं और इससे आप जो है जहमिया का रद्द करना चाहते हैं, जो तिलावत और मतलू के दरमियान कोई फ़र्क हो, अनाबिला का रद्द करना चाहते हैं, गुलो मुला के अनाबिला का रद्द करना चाहते हैं, जो तिलावत और मतलू के दरमियान कोई फ़र्क नहीं करते हैं, ये मनाजी क़िया जी आप ही बढ़वा रहे हैं। वरना आमल बनी आरम कौल तू सही, हम वाजीर अदल को कयामत के दिन कायम करेंगे और बनी आदम के आमाल और उनके अकवाल का वजन किया जाएगा। जाहिर बात है हाँ, बनी आदम के आमाल अकवाल का वजन होगा और आमाल अकवाल जो है वो काबिल वजन चीज है और वो कदीम नहीं है, हादिस है। कोई कदीम जैसे अल्लाह ऐसे उनकी सिफत अल्लाह का कोई वजन कर सकता है, तो अल्लाह की सिफात का भी वजन नहीं, पर ये मखलूक की सिफात है लिहाजा इसका वजन हो सकता है। क्या साहब ने इस बात को साबित करना चाह है। और हजरत मौलाना मोहम्मद ज़करिया साहब रहमतुल्लाह अलैह की चौथी बात बयान करके किताब बंद करके यहाँ से भाव को बस बात खत्म हो गई, और वो ये है कि इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह इस बात से मुतज़िला का रद्द करना चाहते हैं जो वज़न आमाल के क़ायल नहीं है। मुतज़िला एक अजीब गरीब फ़िरका है, इनकी अकल में कोई बात आ गई तो मानते हैं और अगर अकल में बात नहीं आई तो नहीं मानते हैं। वह इनके यहाँ मीज़ान जो है और तराजू जो है वो अकल है उसमें रखते हैं। अगर पढ़ने में आ गई चुप गई तो ठीक है, पर अगर नहीं आई तो रद्द, चाहे कुरान हो चाहे हदीस हो इससे कोई बहस नहीं, बस वो अकल में आनी चाहिए। ऐसी जमात है आजकल भी, ऐसे लोग हैं नहीं कि मेरी अकल तो इसको कबूल नहीं करती, भाई कैसे हदीस हो सकती है, ये कैसे आयत हो सकती है, ये अल्लाह का फरमान नहीं हो सकता। अरे भाई तेरी अकल क्या और इसकी हैसियत क्या, तुझसे बड़े बड़े अकलमंदों ने इसको तस्लीम किया है, मेरी अकल का तो कोई दिमाग नहीं। और अकल जो है, अकल के बाब में तो यूं कहा गया है कि वो अज खुद कोई फैसला ही नहीं कर सकती, अकल अज खुद कोई फैसला नहीं कर सकती है। आपके अकल को फैसला करती है कर नहीं। अगर आपसे पूछा जाए कि ये कलर कौन सा कलर है, पीला है, लाल है, गुलाबी है, आसमानी है, तो अकल हुक्म करती है आँख को कि तू जरा देख कर मुझे बतला, मैं तब फैसला करूंगी। तो आँख देखती है, इसलिए अगर किसी की आँख नहीं है तो फैसला अकल फैसला नहीं कर सकती। अगर फैसला अकल से हो सकता तो अंदर फैसला कर लेता कि कौन सा कलर है, लेकिन नहीं, अकल तो आंख की मदद के बाद फैसला करती है। इसी तरह आपके गर्म है ठंडा है तो अकल जो है हाथ से की तरह देखो, छू कर देखो कि गर्म है ठंडा है, फिर अकल फैसला करती है। तो ये हवा से खमसा चखने की चीज खट्टी है मीठी है, आपकी भाई अकल जुबान से की तरह चखो और फिर मुझे बदलाव की कैसी है, तब अकल फैसला कर दे खट्टी मीठी। तो अकल जब फैसला करने में इन हवा से हमसा जाहिरा की मोहताज है, फिर अकल पर आदमी का इतमान कैसे कर सकते, वो तो मोहताज है और मोहताज पर फैसले की का क्या है, फैसला नहीं कर सकता। इसलिए इन हजरात का अकल के मीजान में हर मसले को तोड़ना ये गलत है। ये किताब सुन्नत अल्लाह रसूल का कलाम है और अल्लाह के रसूल के कलाम का समझना हर कसर नाकस के बस में नहीं है और कुल समझना तो किसी के बस में नहीं है, आ गया सो आ गया, अल्लाह का फजल है। इसलिए ये कहना कि अकल की मीज़ान गुजरेगा वो सही है और नहीं है तो नहीं है, अब इन लोगों की समझ में नहीं आ रहा है कि ये आमाल का वजन कैसे होगा। कहते कि
वजन तो होता है ऐसी चीज का जो नजर आती दिखाई देती हो, इसको छू सकते हो, ऐसी चीज का वजन होता है। और अमल तो कोई ऐसी चीज नहीं, नमाज तो आप देखते हैं, नहीं नमाज पढ़ी कहाँ है नमाज, रोजा रखा कहाँ है रोजा, जकात दी कहाँ है जकात, तिलावत को तिलावत कहाँ है, दवा की तिलावत दिखाओ कहाँ, दिखा सकते हैं नहीं दिखा सकते। तो ये कह रहे अकल में आ रही है ना बात, समझ में आ रही है हाँ, कि देखो ये अकल में आ रही बात, देखो ये तो इसका जब वजूद ही नहीं है किसी चीज का, उसका वजन कैसे हो, बस ये कह रहे हैं। इसलिए उनकी अकल की तराजू में आमल का वजन करना ये आ नहीं रहा है, इनकी अकल में नहीं आ रहा है, नहीं आ रहा है तो इनकार कर दे कि नहीं आमल का वजन नहीं होगा। आप कहें कुरान के आए थे वन से हम मीजान अदल कायम करेंगे कयामत के दिन, वो कहते हैं कि मीजान अदल से मुराद इजहार अदल है, इजहार अदल यानी अल्लाह पाक अदल को जाहिर करेंगे। ये बाकायदा तराजू और आमाल को पलड़े में रखना और झुकना ये सब नहीं, बल्कि इजहार अदल करेंगे यानी अल्लाह पाक को तो सब मालूम ही है किसका अमल कैसा किसका कैसा, कौन जन्नती कौन जहन्नमी, उस वक्त अदल सिफत अदल का जरूर होगा और अदल इंसाफ के साथ जन्नती को जन्नत में और जहन्नमी को जहन्नम में देते हैं। ये इस आयत करीमा के माना बयान कर अपनी मनमानी तवज्जुह करते हैं, अपने नजरिए को अपने अकीदे को साबित करते हैं। अहले सुन्नत के दिन में मीजान है, इसके दो पलड़े हैं हदीस में आया है, इसका एक कांटा है जिब्रील इसको थामेंगे, अल्लाह पाक अर्श पर जलवा अफरूज होंगे और नजर रखे हुए होंगे और आमाल को हसनात को दाहिनी दाहिनी तरफ और सैयाद को बाएं तरफ रखा जाए। किताब सुन्नत में इसकी तफसील है, इसकी कोई तौजीह नहीं, तौजीह तो वहां करते हैं जबकि मसला बनता, मसला बनना साफ साफ बात है, मीजान अदल को अल्लाह कायम करेंगे, मीजान की तफसील भी आ गई है, इसके पड़ रहे हैं कांटा है दंडी है और थामने वाले को भी बतला दिया और आमाल को रखा जाएगा इसमें, इसमें आमाल को रखा जाएगा। क्या आमाल को कैसे रखा है, आमाल का कोई वजूद तो है नहीं, आमाल को अल्लाह पाक शक्लें सूरत अता फरमाएंगे, वो नूरानी शक्लें होंगी जो अल्लाह अता करेंगे और उन आमाल को मीजान में रखा जाएगा या सहीफा या आमाल को रखा जाएगा जो नामान नाम है उसको रखा जाएगा, बहरहाल या फिर जो साहिब अमल उसी को रखा जाएगा उसके साथ आमाल को लेंगे। लेकिन असल यही है कि सहाइफ को तोला जाएगा और या फिर यहां है नफ्स आमाल ही को तोला जाएगा। इमाम बुखारी का रुझान यह है कि नफ्स आमाल बनी आदम और यूजन आमाले बनी आरव और इनके कौल का वजन किया जाएगा, आमाल ही का वजन होगा। अब आमाल के वजन की जो उनसे सूरत हो पर हम आमाल को तोला जाएगा, दफातिर को नहीं इंसान को नहीं बल्कि आमाल को तोला जाएगा। तो आमाल बाकी तो है नहीं, नमाज बड़ी खत्म हो गई, बड़ी खत्म हो गई खानी सब बाकी अलबापियाल सारे सारे हाथ जो है वो बाकियात है और ये तो अब तो वजूद में आ गया है। अल्लामा कशीर रहमतुल्लाह लिखा है साइंसदानों ने इतना तरक्की की है कि हम जो बोल रहे हैं फिजा में आवाज मौजूद है और उस आवाज को कैच करने की आदत आज का विचार हुए है। तो फला जमाने में फला आदमी ऐसी तकरी कर रहा था और मुमकिन है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी कभी जिंदगी में सुनने को मिल जाए, इसलिए कि आवाज़ें सब फिजा में महफूज है। तो जो आराज हैं जिनको हम कहते हैं उनका कोई वजूद नहीं है वो सब का सब फिजा में मौजूद है और उसको क्या दिया जाएगा, वह उसको वजूद दिया जाएगा, उसको बाहर निकाला जाएगा। और आखिर में हमारे हजरत को कहते हैं कि इशारा उस जमाने में था जबकि इन आराज के वजन करने की आदत नहीं था, तो आदत है बुखार का वजन होता है नहीं होता है, थर्मामीटर लगा नहीं आता 100 डिग्री बुखार 200 डिग्री बुखार है
इस तरह शुगर कितना है आधा बतला देते हैं, हालांकि उसको शुगर तो नजर नहीं आते लेकिन आधा बतला देते हैं। तो अब ये मसला मुश्किल नहीं रहा है कि आलात से आराज का यानी वो चीजें जो हवा का वजन होता है नहीं होता है, हवा नजर नहीं आती तो जैसे आपका अमल नमाज नजर नहीं आती, हवा भी नजर नहीं आती। जब हवा का वजन हो सकता है तो नमाज का वजन क्यों नहीं हो सकता? यकीनन हो सकता है, जरूर हो सकता है। बहरहाल अब ये मसला मुश्किल नहीं रहा है, लेकिन ये लोग चूंकि इसका इनकार करते उस जमाने में इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह किताब व सुन्नत की रोशनी में इस मसले को साबित करना चाहते हैं कि अमाल बने आदम का और इनके अकवाल का भी वजन किया जाएगा। हदीस पाक ने इसी मसले को साबित किया है, कलीमतान हलीमतान रहमान खलीमतान लिसान सकीलतान जिल्मीजान। ये है कलीमात का क्या होगा, वजन होगा जब तक सकीलतान जिल्मीजान है। इस रिवायत से इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने इसी मसले को साबित करना चाहा है। तकरीबन वक्त भी काफी हो गया है, मैं भी समझाते समझाते थक गया हूँ, बढ़िया जो बातें इंशाल्लाह फिर कभी जिक्र करेंगे। या हमारी मौलिमात हैं वो उनकी बच्चियों को बढ़िया बात समझा देंगे, इसी पर इतफा करते हैं। वाखिरु दावाना الحمدللہ رب العالمین وصلی اللہ علی النبی الامی الکریم وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم تسلیما کثیرا۔ مشکا شریف کا افتتاح کرنا ہے۔